लता पत्र वृक्षों से लिपट करके रोने लगे। बोले अब तो मुझे जाना ही पड़ेगा, गुरुदेव कहने वाले हैं। कहीं से काली स्याही लेकर के, कालीत लेकर के अपने नेत्रों पर, मुख पर, नाक पर, पूरे मुख पर कालीत पोत ली। राह में एक गधा चल रहा था, उस गधे को प्रणाम करके उस पर बैठ गए हरिराम व्यास जी और जाने लगे राधा वल्लभ जी के मंदिर की ओर। किसी ने जाकर के ये स्थिति सुना दी हितरवंश महाप्रभु को, जाके बोले वो तो गधे पर बैठे हैं, मुंह पर पूरे पर कालीत पोत लिए, पागलों जैसी स्थिति हो गई है, महाराज जी आप चल करके रोकिए उनको। दौड़ करके गए महाप्रभु जी और जाकर के हरिराम व्यास जी को उतारा, मुख धोया। बोले क्या कर रहे हो, गधे पे घूम रहे हो, मुंह पे कालीत पोत के, ये क्यों कर रहे हो इस प्रकार का व्यवहार। हरिराम व्यास जी कहते हैं वृंदावन जिसको छोड़ना पड़े उसकी स्थिति यही होनी चाहिए। मुंह पे कालीत पोत ले, गधे पे बैठ के घूमे, उसका कितना बड़ा दुर्भाग्य है कि श्री जी उसको अपना नहीं रही हैं। महाराज मेरी तो स्थिति यही हो रही है, अब आप आज्ञा कर दीजिए मैं अभी चला जाऊंगा, लेकिन माफ कीजिएगा मेरी स्थिति मैं आपको पहले ही बता दूं। आपकी आज्ञा मान करके मैं चला तो जाऊंगा, लेकिन अब मेरे वश में मेरे प्राण नहीं है। वृंदावन की सीमा जैसे ही समीप आएगी और वृंदावन की सीमा से एक पग बाहर जैसे ही मेरा तन रखेगा, प्राण वहीं निकल जाएंगे, क्योंकि अब प्राण वृंदावन के बगैर नहीं रह सकता। किसी के प्राण अन्न में है, किसी के प्राण जल में है, किसी के प्राण वायु में है, मेरे प्राण श्री वृंदावन में है। मैं यहां इसे तज करके कभी नहीं जा सकता। हितरवंश महाप्रभु ने पत्र लिख करके ओरछा के राजा को कह दिया, बोले क्षमा करना राजन, अब हरिराम व्यास तो कभी ओरछा नहीं आएंगे, तुमको मिलना तो तुम वृंदावन आ जाओ। वो वृंदावन नहीं त्याग। हमको तो सब पक्ष देखना पड़ता है। अब इस पक्ष का यदि मैं भाव व्यासपीठ से रखता हूं तो कहीं ना कहीं यहां बैठे कई लोग ऐसे हैं जो जिनका जाना अनिवार्य है वृंदावन से, वो क्या करें। देखो भैया वैसे तो वृंदावन छूटना ही नहीं चाहिए, लेकिन हाँ मन को सांत्वना मिल जाए उसके लिए इतना है कि तन से भले ही वृंदावन छूट जाए पर मन से कभी स्मृति से वृंदावन ना जाए। नित्य प्रति वृंदावन का स्मरण बना रहे, वृंदावन चित्त में बना रहे। उठते बैठते सोते खाते पीते हंसते बैठ हर स्थिति में वृंदावन का स्मरण बना रहे। ऐसा वृंदावन भाग्य बड़ो वृंदावन पायो।